हेलो फ्रेंड्स, ये आपको बताया था पिछली वीडियो में मैंने कि हमारी मोटर के स्क्रू टूटे हुए थे। तो आज हम इसे नया स्क्रू लगाने आए हैं। ये स्क्रू हैं हमारे, मैंने लगा दिए हैं चारों स्क्रू। और अब इसे हम टाइट करेंगे, फिटिंग करेंगे। इसे फिटिंग करने के बाद ये मशीन फिर ओके हो जाएगी। फिर ओके होके फिर ये इंस्टॉल होगी। आप देख सकते हैं इसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है।